तो ये आदमी बोलता है चली गई मेरी पत्नी मायके 2-4 दिनों के लिए। अब तुम्हें परेशान करने वाला कोई नहीं, बस तुम और मैं और कोई नहीं है। अब ना ही तुम्हें कोई झाड़ू लगानी पड़ेगी और ना ही कोई साफ सफाई करनी पड़ेगी। पर इसे यह कहाँ पता था इसकी पत्नी गेट पर है, पीछे है। तो ये लड़की बोलती है हाँ पर 2-4 दिन के लिए ही तो गई है, वापस तो आई जाए, फिर मेरा क्या होगा। तो ये आदमी बोलता है तुम फिक्र मत करो, अब आएगी तो मैं किसी दिन उसको मार दूंगा। ये बोलता है तुम तो ऐसे ही बोलते। लड़का कहता है ऐसी बात नहीं है, आने तो दो, मैंने उसे नहीं मारा, तो मैं अपने बाप की औलाद नहीं। तब पीछे गेट पर बैठी हुई पत्नी बोलती अबे कुत्ते तू मुझे मरेगा, अभी तो मार कर दिखा। तो ये इधर उधर देखता है तो इसकी पत्नी बोलती है कुत्ते पीछे दे। गेट पर तो ये इसे अगर आप भी शिव जी के सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। देखता है और ये नीचे उतर कर आ जाती है और बोलती है ये मेरा वफादार नौकर है, इसने मुझे सब कुछ बता दिया था।